पहले सब्सक्राइब बटन दबावल जा, ओकरे बाद बगल वाली घंटी पे दबावल जा हमार नए वीडियो देखे खातिर। नमस्कार, भोजपुरी रसोई में आप लोगन के स्वागत बा। यहाँ दे हम अंगूर रख ले बाटी। आप लोगों से अंगूर से आज का बनी, अंगूर से तो जूस बनी नहीं आज, तो बनी का तो हमन के आज बनावल जाई अंगूर के स्वीट मिठाई। मीठा आप एक तो सो के पेड़ा भी बोल सकल जाला, अंगूर के पेड़ा। थोड़ा सुनने में मतलब अजीब लगी कि अंगूर का पेड़ा, मगर जब हमन के बनावल जाए ओकर जब शेप देवल जाला गोल गोल तो बिल्कुल पेड़ा के तरह ही दिखाला। हालांकि पेड़ा हमन के दूध के ही खैले बाटे, आज हमन के अंगूर का पेड़ा खाइल जाई। तो चलिए बेके मन के बनावल शुरू कर लिया। सामग्री में क्या चाहिए, यहाँ दे अंगूर धो के रख ले बाटी। यहाँ दे हमन के कॉर्नफ्लोर आटा ले ले बाटी, एक अरारोट आटा भी कहा जाला, कॉर्नफ्लोर भी कहा जाला, चीनी। एंदे हम फूड कलर ले बाटी। फूड कलर आप अच्छा वाला लेवल जाई मार्केट से। तब चलिए उनके बनाव शुरू कर। सबसे पहले हम उनके अंगूर के एक मिक्सर जार में डाल के अच्छे से पीस लेवल जाई। अब एक हम इनके अच्छे से पीस लेबे। ये देखा यदि हम इनके पिसा गल बा, तब एक हम इनके साइड में रखल जाई। एक बड़ा कटोरा लेवल जाई, एक छन्नी लेवल जाई, उमें हमन के डाल देवल जाई। तो अगर एक बार ज़्यादा आप जूस एक बार ज़्यादा पिसल जाता तो में थोड़ा सा गुठली रह जाला, तो क्या हमन के अगर पूरा न पिसल है तो एक बार दोबारा मिक्सर में डाल के हमन के चला देवल जाई। तो पहले का जितना भी जूस बा हमन के निकाल लेवल जाई। तो क्या हम आपके निकाल के तब दिखावा था, ठीक है। पहले अच्छे से दबा दबा के निकाल लेवल जाइए, इसे जितना भी रहे तब के निकल जाए। अगर न आपके पीसिंग मन करे तो एक चम्मच से ही अच्छे से दोबारा दबा दबा के सारा निकाल लेवल जाए जूस। तो दोबारा मिक्सर में चलाए की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो ये देखल ना, तो अब में मन के थोड़ा सा पानी डाल देवल जाए ऊपर से ही, ताकि अच्छे से कर हमके जूस दोबारा निकालल जाए। ये देखल जाए, ये देखल जाए तो सारा एक जूस निकल गई बा। हम दबा दबा के सारे का निकाल डाले बाटी। अब एक हमके साइड में रखल जाए। अब एक बाद मन के चीनी में डालल जाए। चीनी अंगूर के हिसाब से अगर ज़्यादा खट्टा होगा तो तब भी ज़्यादा चीनी डालें, तो थोड़ा सा ही चीनी डालल जाए। अभी में उनके कॉर्नफ्लोर आटा डालल जाए। ये देखल जाओ, एक अब डाल के उनके अच्छे से मिला देवल जाए। एक मिलाने के बाद हमन के गैस पे एक फ्राई पैन रख देवल जाए गरम हो करतीन के। फ्राई पैन या कढ़ाई कुछ भी होगा जिसमें आप एक पका सकल जा। यदि पे लेके अच्छे से मिला लेवल जाए, आटा के बिल्कुल भी गुठली ये में नहीं रहे। सबसे पहले उनके एक भगोना ले लेवल जाए। उसके बाद ओमे हमारे के ये पूरा घोल जन बनैले बाटी एक डाल देवल जाए। ये देखल ना, अब पूरा घोल डालने के बाद देखिए मन के 2-3 मिनट तक लगातार चला चला के पका लेवल जाए। मन के एकदम से के चलावल जाए, नहीं तो हमका जवन घोल बा वो नीचे भगोना में पकड़ ले तो जल जाए, तो ओकर स्वाद अच्छा नहीं आई। ठीक है, मन के बस 2-3 मिनट तक लगातार चला के पका ले एक बार। तब जब ये गर्म हो जाए तो मैं हरा फूड कलर डाल देवल जाए। ये देखल जाओ, अब फूड कलर मार्केट से आप अच्छा वाला ही देख के लेवल जाए। ये देखल जाए हमें के फूड कलर के मिला दे बाटी, खाना वाला कलर। और बाद एक मन के चला लेवल जाइए 1 मिनट तक और चलावल जाइए। 1 मिनट तो हो ही गया, फिर 2-3 मिनट जब हमको लगे कि घोल एकदम गाढ़ा हो गया बा, उसके बाद अपन के बंद कर देवल जाए। ये देखल जाए
ये 3 मिनट के हमके पका गए बा और एकदम ई जम भी गए बा, एकदम घोल गाढ़ा हो गए बा। तब हमन के गैस बंद कर देवल जाए। देखल जा जब हमन के ऐसा हो जा एकदम गाढ़ा, तब हमन के गैस बंद कर देवल जाए। तो 2-3-4 बार करछुल जरूर चला देवल जाए कुछ भी अगर बनावत बाटे, ताकि वो फ्राई पैन भगोना कढ़ाई कुछ भी होकर वो में जलन ना, नीचे पकड़ न ले। तो गैस बंद कैले के बाद हम एक 5-6 बार घुमा दे ताकि अगर भगोना एकदम गर्म रहे तो नीचे पकड़े न। ये देखा जाए थोड़ा सा ये जल गए में पकड़ ले नहीं बा, इना ते बोली ला आप लोगन के। हमन के एक कंटेनर लेवल जाइए, ऐसा कंटेनर होकर गोल होकर चौकोर होकर या फिर कोनो भी बर्तन होकर आप ओके ले लेवल जा। और ओकरे बाद ओमे हमन के एक डाल देवल जाइए। ये देखल जा तो जितना आपके लेयर में चाहिए मोटा पतला वही हिसाब से के डालल फैलावल जाए। तो ये देखल जाए यहाँ दे हम अच्छे से फैला दले बाटी। अब एक फ्रिज में हमें 10-15 मिनट तक रख देवल जाए ताकि थोड़ा सा जमी जा। ओकर बाद हमन के निकालल जाए। देखल जाए कि हम फ्रिज से निकाल ले बाटी, जेकि हम 15 मिनट तक फ्रिज में रखले रही हैं। पूरा देखल जाए अच्छे से सेट हो गए, एकदम जेली खान लगा था। तो एक हमन के कौन भी चीज़ हो गए, ढक्कन हो गई या ऐसा काटे वाला सेप हो गई, कौन भी चीज़ आप ले सकल जाला, कुछ भी जैसे आप एक मतलब अपने हिसाब से सेप दे सकल जाला काटे दिन की। तो ओके ले लेवल जा। ए में अब एक हमन के काट लेवल जाए। तो सबसे पहले हम एक दिल शेप में काटा थी। एक हम के दूसरे प्लेट में निकाल लेवल जाए। ये देखल जा दोबारा हमें के निकाले जाती। ये देखल जा ये दिल शेप हो गई। अब एक हम के गोल वाले से काटल जाए। ये देखल जा आप कोनो भी के शेप दे सकल जाला, जरूरी नहीं बा कि गोल ही रहे। ये देखल जा अब एक बार मैं ढक्कन से काट के दिखावती हूँ आप लोगन के। ये देखल जा ढक्कन से कटल बा। आप कोनो भी चीज़ से बस नुकीला रहे चाहिए उसे आप एक काट लेवल जा। तब फिलहाल हमें दिल वाला शेप ज़्यादा अच्छा लगा था, तो हम दिल के ही पैटर्न में काटत थी। हमें सारा ऐसे काट काट के निकाल लेवल जाए। ये देखल जाए तो सारा कट गया बा। अब हमन के प्लेट लेवल जाए, कड़ी बुरादा लेवल जाए और ओकरे बाद एमे हमन के डिप कई के एक साइड से रख देवल जाए। देखल जाए दिल वाला सिर्फ कितना प्यारा लगता, एकदम मुलायम नरम नरम और खैले में भी बहुत अच्छा लगल है। आप एक बार ज़रूर एक के घर पे ट्राई कल जाए। अगर ये डिश बना के आप लोगों के खिलावल जाए तो वाह वाई तो एकदम लूट लेवल जाए। आप सबके मुँह से बस अपना तारीफ मिली। तो आप लोगों ने देख सकल जाला, हमें बहुत ही सुंदर लगा था। आप अगर मेहमान लोगन आ जा उनके भी एक तरह का मीठा नाश्ता में या मेहमान नवाजी में कभी भी सर्व कर सकल जाला। अगर बच्चा लोग स्कूले जाते हैं उनके टेस्टी सामान ज़्यादा पसंद आवला तो आप उनके खातिर ये भी बना सकल जाला, लंच बॉक्स में रख सकल जाला। बच्चे बहुत खुशी कहेंगे, आपके लड़कन के टिफ़िन खाली नहीं आई। अगर ये तरह का आप अपने बच्चन के डिश बना देत बाटी तो उन्होंने पास के टिफ़िन कभी भी खाली नहीं आई। तेंदे देखल जा हमें दोनों तरफ एक गड़ी बुरादा कोटा लगा देत बाटी।
दिल वाला शेप अब यहाँ दे ख़त्म हो गए। अब हमन के गोल वाला शेप लगावल जाए। तो ये देखल जा कितना प्यारा रेसिपी बनके तैयार हो गई बा। हमें लगा तो ट्राई कर जाइए। और नीचे कमेंट बॉक्स में तो बिल्कुल आप लोगों नहीं बताओ जाला कि हमारा रेसिपी कैसा लगा था। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताओ जा कि आप लोगों के हमारा रेसिपी कैसा लगा था। लाइक भी कल जा, जितना ही लाइक मिलला उतना ही मन में अच्छा लगला कि हाँ लोगन के पसंद आवता है। तो ऐसे होला कि वीडियो और बनाए के मन करला। तो आप लोगों ने प्लीज़ बताओ जा कैसा लगा था रेसिपी। और सब्सक्राइब न कर लो तो कर लेवल जा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर जा ताकि और सबके भी ये तरह के रेसिपी मिल सके। जल्दी मिलो अपने नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।